हाय फ्रेंड्स, क्या आपको केमिस्ट्री टिपिकल लग रही है? आपको समझ भी नहीं आता कि कैसे सोल्व करना ये एमसीक्यूज को? पता नहीं चलता है कि कैसे ये इक्वेशंस को याद रखा जाए या रिएक्शंस को कैसे सोल्व किया जाए? डू यू फाइंड केमिस्ट्री इज नॉट इजी फॉर यू एंड यू फाइंड इट वेरी डिफिकल्ट टू सोल्व ऑल द क्वेश्चंस गिवन इन योर टेक्स्ट बुक्स? और माइट बी यू आर फाइंडिंग इट डिफिकल्ट टू सोल्व द डिफरेंट एमसीक्यूज फॉर द कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स? यू आर कंफ्यूज फॉर द डिफरेंट कंसेप्ट्स टू यूज टू सोल्व द न्यूमेरिकल्स? आपको न्यूमेरिकल समझ में नहीं आते हैं? अगर आपको डिफिकल्ट लगता है नीट या जेईई को क्रैक करने केमिस्ट्री में, तो डेफिनेटली मेरे वीडियोस देखते रहो। प्लीज कीप ऑन वॉचिंग माई वीडियोस ऑन दिस यूट्यूब चैनल। ये वीडियोस में मैं आपको हेल्प करने वाला हूँ इस तरीके से कि ताकि आप केमिस्ट्री काफी इजीली और अच्छी तरीके से समझ पाओ। एंड आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू ईच एंड एवरी कंसेप्ट इन मच डिटेल इन अ वेरी इजी एंड लूसिड मैनर, सो यू कैन सॉल्व द केमिस्ट्री वेरी इजीली। ये वीडियोस तीन पार्ट में डिवाइडेड है। बेसिक कंसेप्ट सिखाऊंगा पहले एक ग्रुप में, दूसरे ग्रुप में मैं सिखाऊंगा या सोल्व करूंगा सीबीएसई एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर्स। एंड तीसरी बात मैं करने वाला हूँ, आपको शॉर्टकट्स या तो ट्रिक्स बताने वाला हूँ ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के जो हाई लेवल के क्वेश्चन आते हैं उसमें कैसे बेसिक कंसेप्ट को यूज किया जाए। I'm Ashish Arora here to help you out. Please keep on watching and wish you all the best. Welcome back again, and we are going to continue with the another topic. See, last topic which we have studied, it talks about Dalton's atomic theory and the drawbacks of Dalton's atomic theory. We learned about that. Now, Dalton's atomic theory says atoms are indivisible, but we know atoms are divisible. So they wanted to find out ये divisible atom है तो इसके अंदर है क्या? तो इनको पता चला है, they found out electrons and protons. But how did they find out? Let's understand that. Here, this man, he is J.J. Thomson. He studied lots of things and he is being awarded Nobel Prize because of his dedication towards science and whatever the discoveries he has done towards physics and science. See, first atomic particle which he could discover was electron. How did he discover? Let's understand that. Actually, he was studying about the passage of electricity through gases. Passage of electricity मतलब यहाँ पे उन्होंने glass tube ले लिया था and ये glass tube के अंदर उन्होंने gas भर दिया. What they have done? And at normal temperature and normal pressure, अगर आप इसके अंदर electricity pass करते हो ये gas के through, तो pass होती ही नहीं. At ordinary temperature and pressure, gases do not conduct electricity. It's not possible. It's not possible. So what he has done, in this glass tube, he has joined one vacuum pump. And he has removed the pressure from, and he made pressure very low. At very low pressure, when you apply very high voltage, then electricity is passed. So he was studying about this passage of electricity through the gases at extremely low pressure. And under ordinary conditions, gases are very poor conductor of electricity. But at low pressure and high voltage, it conducts electricity. And when he was studying, he found out certain rays are being emitted from cathode to anode. And he studied these rays. Electricity begins to flow in the form of rays. And these rays are called cathode rays. Why cathode rays? Let me explain you again certain thing. Here, an electrode is connected to the negative part. Another one is connected to the positive part of the battery. The negative electrodes are known as cathode, and the positive electrodes are known as anode. And in this discharge tube, when the high voltage, he could see cathode rays are passing. How he could see? These cathode rays, actually they are invisible. वो दिखते नहीं. तो उनको कैसे पता चला? तो दिखते नहीं है तो उन्होंने एक चीज कर रखी थी. यहां पे ग्लास ट्यूब के पीछे एक फॉस्फोरसेंट मटेरियल लगा रखा था, लाइक जिंक सल्फाइड. वो फॉस्फोरसेंट मटेरियल का एक प्रॉपर्टी होता है,
जब भी उसके ऊपर कोई पार्टिकल, खास करके चार्ज पार्टिकल जिसके ऊपर कोई पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज है, अगर वो उसको हीट करता है, अगर वो उसको हीट करता है तो यहां पे एक स्पार्क प्रोड्यूस होता है जिसको केमिस्ट्री में बोलते हैं सिंटिलेशन. व्हाट डू वी कॉल इट? सिंटिलेशन. ओके, सो व्हाट ही डिड, ही कुड नॉट सी दोस कैथोड रेज, बट ही कुड सी लॉट्स ऑफ सिंटिलेशंस ओवर हियर. ही कुड सी लॉट्स ऑफ सिंटिलेशन एंड फ्रॉम दिस ही डिड लॉट्स ऑफ एक्सपेरिमेंट्स एंड ही केम ऑन विद द सर्टेन इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कैथोड रेज. व्हिच आर दोस कैरेक्टरिस्टिक्स? फर्स्ट, कैथोड रेज मूव फ्रॉम कैथोड टू एनोड. दे आर इनविजिबल रेज. दे प्रोड्यूस सिंटिलेशन बाय स्ट्राइकिंग ऑन फ्लोरोसेंट और फॉस्फोरसेंट मटेरियल लाइक जिंक सल्फाइड. जिंक सल्फाइड का कोटिंग और छोटा छोटा डॉट्स प्रोड्यूस हो रहे थे. फ्रॉम दैट यू कैम टू नो दे ट्रेवल इन स्ट्रेट लाइन, बिकॉज यहां पर स्ट्रेट लाइन पर उनको मिले. अगर कोई भी इलेक्ट्रिक या मैग्नेटिक फील्ड नहीं रहता है, देन दे ट्रेवल इन द स्ट्रेट लाइन. व्हाट डू आई मीन एब्सेंस ऑफ इलेक्ट्रिकल मैग्नेटिक फील्ड? लेट मी एक्सप्लेन यू. सपोज अगर हम यहां पे एक्सटर्नल बाहर डिस्टर ट्यूब के बाहर ही हम पॉजिटिव इलेक्ट्रोड और नेगेटिव इलेक्ट्रोड दो लगाते हैं, बाहर से सप्लाई लगाते हैं. यहां पे नेगेटिव चार्ज है, यहां पे क्या है? पॉजिटिव चार्ज है. देन उनका ये जो सिंटिलेशन जो अब तक सीधा जा रहा था ना, वो चेंज हो गया कि इसका डायरेक्शन थोड़ा सा पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की ओर जा रहा है. किसकी ओर जा रहा है? इस तरफ गया. तो रिकन्फर्म द सेम थिंग, ही हैज चेंज. पॉजिटिव इलेक्ट्रोड को यहां से निकाल दिया, नेगेटिव को यहां से निकाल दिया, और इन्होंने इस तरफ पॉजिटिव लगाया और इस तरफ क्या लगाया? नेगेटिव. तो उनको देखने को मिला अभी डायरेक्शन उसकी इस तरफ हो गई, सिंटिलेशन यहां पे देखने को मिल रहा है. तो इन द प्रेजेंस ऑफ पॉजिटिव और नेगेटिव फील्ड द डायरेक्शन हैज चेंज. इन एब्सेंस ऑफ दोस पॉजिटिव नेगेटिव दे वर ट्रैवलिंग इन. सेम थिंग एज हैपेंड जब उन्होंने यहां पे मैग्नेट लगाया, नॉर्दर्न एंड साउदर्न पोल वाला, भी उसकी डायरेक्शन थी. सो इन द प्रेजेंस ऑफ इलेक्ट्रिकल और मैग्नेटिक फील्ड द बिहेवियर ऑफ कैथोड रेस चेंज. चेंज कैसा हो गया मालूम है? लाइक अ नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल. क्योंकि वो किसकी ओर अट्रैक्ट हो रहा था हर बार? पॉजिटिव की ओर अट्रैक्ट हो रहा था. दैट मीन्स ये भाई सब जो पार्टिकल्स हो कैसे होने चाहिए? नेगेटिव होना चाहिए. इट एंड द बिहेवियर ऑफ कैथोड रेस आर सिमिलर टू दैट एक्सपेक्टेड फ्रॉम ए नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल. देन इट सजेस्टेड दैट द कैथोड रेस कंसिस्ट ऑफ नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स विच आर कॉल्ड वन मोर थिंग दे हैड ही हैज डन. बारी बारी उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट किया और यहां पे ये जो कैथोड है ना वो मटेरियल चेंज करना चालू किया. कैथोड उन्होंने एल्यूमिनियम लिया, ब्रास लिया, कॉपर लिया, जिंक लिया, आयरन लिया, अलग अलग मटेरियल लिया एंड यहां पे गैसेस चेंज किया. कहीं भी हाइड्रोजन डाला, नाइट्रोजन डाला, आर्गन डाला, हीलियम डाला, डिफरेंट गैसेस. एंड दैट ही वॉन्टेड टू फाइंड आउट Is there any change in the property of this cathode ray? He wanted to find out that. What he found out, the characteristic of cathode rays, which he called electrons, do not depend upon the structure of the material. कौन सा material ले रहे? Electrons and the nature of the gas present in cathode ray tube. इलेक्ट्रॉन्स यहां पे कौन से एटम्स में से निकल रहे फर्क नहीं पड़ रहा था, सब में सेम थे. ही कॉल दिस कैथोड रेस इलेक्ट्रॉन. ही से दिस आर नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल. वो हर एक एटम में एक जैसे ही है, सब में से निकल रहे. वॉज नॉट डिपेंडेंट अपॉन गैसेस ऑल्सो. दिस इज हाउ ही डिस्कवर्ड. सो फ्रॉम दिस ही केम टू एन आइडिया दैट इलेक्ट्रॉन्स आर बेसिक कंस्टिट्यूएंट ऑफ ऑल एटम्स. हर एक एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन है और वो एक जैसे ही है, वो एक जैसे ही है. इनफैक्ट ही ट्राइड टू फाउंड आउट
द मास ऑफ दैट इलेक्ट्रॉन, एंड उन्होंने एक हाइड्रोजन एटम का मास फाइंड किया उसके कंपैरिजन में 1/1837 टाइम्स मास था। अगर इसको राउंड ऑफ कर देते हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे, 1/1840, बिकॉज एक हाइड्रोजन एटम का मास होता है 1 एटॉमिक मास यूनिट। सो इलेक्ट्रॉन का मास हुआ 1/1840 एटॉमिक मास यूनिट। एंड एक्चुअली अगर काउंट करोगे तो 9 × 10⁻²⁸ ग्राम होता है इलेक्ट्रॉन का मास, या तो किलोग्राम में आप लिख सकते हो 9 × 10⁻³⁶ किलोग्राम, दैट्स द मास ऑफ वन इलेक्ट्रॉन। सिंस इट इज चार्ज पार्टिकल, ओके, देयर वाज अ फेमस एक्सपेरिमेंट, टुडे आई डोंट हैव दैट टाइम, अदरवाइज आई वुड हैव शोन इट टू यू। एक मिलिकन करके एक बंदा था, उसने बहुत ही बढ़िया एक्सपेरिमेंट किया हुआ है आज से 100 साल पहले, इतना बढ़िया एक्सपेरिमेंट है। एंड फ्रॉम दैट एक्सपेरिमेंट ही केम आउट एंड ही कंक्लूडेड कि हर एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर जो नेगेटिव चार्ज होता है वो चार्ज की वैल्यू 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम रहेगा। फ्रॉम हिज एक्सपेरिमेंट एंड हिज कैलकुलेशन ही सेड द एन इलेक्ट्रॉन कैरीज चार्ज इक्वल टू 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम, एंड सिंस दिस इज द स्मॉलेस्ट नेगेटिव चार्ज, इसीलिए उन्होंने बताया कि लेट्स कॉल इट 1 यूनिट नेगेटिव चार्ज, यानी कि 1 नेगेटिव यूनिट चार्ज इक्वल्स टू −1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम, इसको 1 यूनिट बोला। उन्होंने क्या बोला इसको, 1 यूनिट। यस, ये फाउंड आउट किया उन्होंने कंपेरिजन, देयर इज अ वे ऑफ डूइंग दैट, ही डिड ऑल दैट। आई एम कटिंग द स्टोरी शॉर्ट ओवर हियर, ओके, इट कैन बी डन इन डिटेल ऑल्सो। The way we found out electron, similarly, proton was discovered by Mr. Goldstein. He is Mr. Goldstein. And since we know atom is electrically neutral, now we know electrons are there in atom which are negatively charged. Overall atom kya hai? Neutral. So agar electron negative charge hai, usko neutral karna to there has to be a positive charge. So the emission of negatively charged electrons from the atoms of the gases in the discharge tube suggests that there has to be some positive charged particles also. Khali atom ke paas negative charge nahi hone chahiye. So in 1886, Goldstein discovered that addition to cathode rays, ek naya kind of rays bhi nikalta hai. Okay. This ray traveled in the opposite direction to the कैथोड रे। दिस रेस कंसिस्ट ऑफ ए पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल, ये कैसे रहेंगे, एंड दे आर नेम्ड एज एनोड रेस, वो ऑपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे, वो कैसे जाने वाले, ऑपोजिट डायरेक्शन में। उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, मास ऑफ पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स डिपेंड्स अपॉन द नेचर ऑफ गैस, आप यहां पर गैस चेंज करोगे ना तो हर एक टाइम पे अलग अलग एनोड रेस मिलते हैं और उन सबका मास चेंज होता है, मास डिपेंड्स अपॉन द गैस प्रेजेंट ओवर हियर, दिस आर सिंपली द पॉजिटिवली चार्ज गैसेस। एक्चुअली जो एनोड रे है वो एक्चुअली पॉजिटिव चार्ज गैसियस आयन है, वो क्या है, पॉजिटिवली चार्ज गैसियस आयन, उसका चार्ज टू मास रेशियो फाइंड किया गया, इट डिपेंड्स अपॉन द गैस जिसके अंदर से वो निकलता है, चार्ज अपॉन मास रेशियो, उसके ऊपर चार्ज कितना है और मास कितना, चार्ज अपॉन मास रेशियो। द बिहेवियर ऑफ दिस पार्टिकल इन द मैग्नेटिक फील्ड, अगर मैग्नेटिक या इलेक्ट्रिक फील्ड में रखोगे, इट इज ऑपोजिट टू कैथोड। उन्होंने फाइंड किया कि एक इलेक्ट्रॉन से ये जो प्रोटॉन है, जो पॉजिटिव चार्ज है, उसको उन्होंने क्या बताया, प्रोटॉन, उसका मास 1837 टाइम्स हैवी है, उसका चार्ज कितना है, 1837। और उन्होंने बताया कि मास ऑफ प्रोटॉन को हम 1 एटॉमिक यूनिट बोलेंगे, विच इज इक्वल टू 1.676726 × 10⁻²⁷ किलोग्राम, एंड वो एक्चुअली इक्वल होता है हाइड्रोजन के एक एटम से, क्यों, क्योंकि एक हाइड्रोजन के एटम के पास एक प्रोटॉन होता है और एक इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का मास तो नेग्लिजिबल, हाइड्रोजन के पास खाली है क्या, प्रोटॉन, तो हाइड्रोजन का जो भी मास हो किसकी वजह से, प्रोटॉन की वजह से, इसलिए प्रोटॉन एंड हाइड्रोजन का मास हमेशा कैसा होना चाहिए, सेम होना चाहिए।
दोनों का मास कितना लिया गया, वन एटमिक कितना लिया गया, चार्ज प्रोटॉन के ऊपर चार्ज रहेगा 1.6 इंटू 10^-19 कूलम, वो तो इलेक्ट्रॉन के ऊपर भी था लेकिन वो नेगेटिव था, ये पॉजिटिव है, दोनों चार्ज इक्वल है, मास इक्वल नहीं है बट चार्ज इज इक्वल। सिंस ये सबसे छोटा पॉजिटिव चार्ज है इसलिए इसको पॉजिटिव वन चार्ज यूनिट चार्ज गिनेंगे। ओके, बाद में आने वाला है, अभी के लिए काम का नहीं है, बट देर आर फ्री प्रोटॉन्स आर ऑल्सो पॉसिबल जो किसी इलेक्ट्रॉन के साथ नहीं जुड़े हुए, वो स्टेबल भी हो सकते, बाद में आएगा केमिस्ट्री में तब देखेंगे।